अच्छा जी, मैं बाइक को स्टार्ट कर रहा हूँ। आप आवाज़ सुने बनाने से पहले किस तरीके से बाइक में से आवाज़ आ रही है। क्या आवाज़ सुनाता हूँ, आप आवाज़ नोट करें। जो पहले आ रही थी आवाज़ वो वाली आ रही नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद हसनैन और आप देख रहे हैं हसनैन ऑटो बाइक रिपेयर। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ सिर्फ 50 रुपये लगा के इंजन की आवाज़ को हम खामोश करेंगे। अक्सर आप जाके किसी भी मैकेनिक को दिखाएं, अगर इस तरीके से आवाज़ आ रही हो, मैं अभी आपको आवाज़ भी सुनाता हूँ, वो कहेंगे इसका कनेक्टर और ख़त्म है, इंजन ख़त्म है, भी इसके अंदर इतना खर्चा आएगा। लाइव आपके सामने इस वीडियो के अंदर फॉल्ट टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा भी और बना के भी दिखाऊंगा। आप भी देख रहे हैं कभी आप की बाइक में इस तरह का मसला आ सकता है, चाहे आप बनाने वाले हैं चाहे बनवाने वाले हैं, ताकि आपको इस चीज़ का इल्म हो। ये ना हो किसी आप मैकेनिक के पास चले जाओ, उसको भी समझ ना आए, वो फिर आपकी बाइक का ज़्यादा खर्चा कर दे, फिर आपका खर्चा ही बढ़ जाएगा। तो बिना टाइम इसके चलते हैं अपने वीडियो की जाने। तो आपसे गुजारिश है, अभी चैनल पर फर्स्ट बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको बाइक की रिपेयरिंग बहुत अलग वीडियो देखने को मिलती रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, अगर चैनल पसंद आए तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हर नमाज के बाद दुआओं में ज़रूर याद कीजिएगा। तो चलते हैं, दिखाते हैं वो किस तरह का इसके अंदर फॉल्ट है। अच्छा जी, मैं बाइक को स्टार्ट कर रहा हूँ। आप आवाज़ सुने बनाने से पहले किस तरीके से बाइक में से आवाज़ आ रही है। इस तरह लग रहा है कि इसके अंदर जो है ना कनेक्टर रॉड ख़त्म हो गया है, ये उसी की आवाज़ नज़र आ रही है। तो जी दोस्तों, सुना है हमने, जैसे एक्सीलेटर थे इस तरह लग रहा है इसके अंदर जैसे कनेक्टर रॉड ख़त्म हो गया हो, तो उसी की आवाज़ आ रही है। अच्छा तो जैसे ही आपको लगे ना भाई इस तरीके से रॉड की आवाज़ आ रही है, कोई मैकेनिक बोले या आपको लगे, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने क्या करना पता है, ये भी साइड खोलनी पड़ती है क्लच बक्से वाली साइड में, कहीं क्लच बक्सा से ढीला ना हो। जैसे हम इसको एक्सीलेटर दे देते ना, तो जैसे इसको एक्सीलेटर देने से गड़ गड़ की आवाज़ आती थी रॉड की, जैसे स्लो में खड़ती थी आवाज़ नहीं होती। कनेक्टर रॉड जब भी ख़त्म होता है, अगर स्लो में भी खड़ा हो तो थोड़ी थोड़ी आवाज़ होती है, और जैसे एक्सीलेटर देते उसके अंदर फिर ज़्यादा आवाज़ बढ़ जाती है। लेकिन इसका मसला क्या था, अगर एक्सीलेटर देते थे तो आवाज़ बढ़ती थी, अगर स्लो में बाइक रुकी होती थी तब इसके अंदर आवाज़ नहीं आती थी। तो इससे खोलने से पहले मैं आपको दिखा दूँ क्या करना है। आपने मैग्नेट साइड कवर खोल देनी है, ऑलरेडी मैंने खोली है, तो खोल के मैंने फॉल्ट ट्रेस किया ताकि अगर वीडियो को ना ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो मैंने सोचा फिर आप दोस्तों का टाइम ज़्यादा हो, इसलिए मैं पहले इसको चेक कर लूँ। मैं चेक किया, आपने क्या करना है, ये वाला आपके पास टूल मौजूद होना चाहिए, ठीक है, मैग्नेट को पकड़ने वाला जो इसको सपोर्ट देगा, यहाँ पे आपने रखना है। फिर आपने क्या करना है, इस नट को चेक करना है। ये देखें, आपकी आंखों के सामने देखें ढीला है। पहले मैंने इसको चेक किया था, ढीला नज़र आया, फिर मैंने सोचा दोस्तों को दिखा दूँ, मुझे फॉल्ट इसी के अंदर ही नज़र आ गया है। ये देखें, आपने फिर क्या करना है, इसको टाइट करना है, छोटा सा काम है। टाइट हो गया दोस्तों वो। अब इसको स्टार्ट करके आवाज़ सुनाता हूँ। अगर वो वाला मैनुअल वाला नट ढीला ना हो, फिर आप क्या करना है दोस्तों, ये क्लच बक्सा खोलना है। क्लच बक्सा खोल के जैसे हम क्लच प्लेट डालते हैं, अगर नहीं पता तो मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, किस तरह से क्लच प्लेट डाले जाते हैं। वो नट खोलना पड़ता है, क्लच बक्से वाला मेन नट, वो चेक करेंगे ढीला है। अगर ढीला नहीं होगा, कंप्लेन के अंदर झरियाँ होते हैं, फिर कंप्लेन ख़राब है कि वो चेंज करनी पड़ेगी। अगर वो सही हो फिर आपने रॉड जाके चेंज कराना है। अब इसको मैं स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करके आवाज़ सुनाता हूँ। आप आवाज़ नोट करें, जो पहले आ रही थी आवाज़ वो वाली आ रही नहीं आ रही। अगर आप खुद बनाएं तो ठीक है, अगर मैकेनिक से बनवाने जाएंगे वो 50-100 रुपये लेगा आपसे। अगर ये वाला क्लच बक्स खोलेंगे तो 50 रुपये का नट आता है, वो ढीला होगा या लूज़ होगा, फिर आपने वो चेंज करना है। लेकिन आपके सामने सिर्फ मैग्नेट ही ढीला था जिसको हमने टाइट किया है, इंजन की आवाज़ खामोश हो गई है। सर दोस्त मेरी शॉप का एड्रेस पूछ रहे होते हैं। मेरी शॉप का एड्रेस ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील कोचुटा, जो मौजा विलेज है वो है गौसाबाद। अगर गूगल मैप पे भी आप सर्च करेंगे हसनैन ऑटो बाइक रिपेयरिंग, तो वहाँ पे भी आपको मेरी शॉप की लोकेशन मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।